टप्पू के पापा। हाँ। ओह, आप सो गए थे? हाँ। सॉरी। क्या हुआ, क्यों जगाया? वो मैं कब से आपको पूछ रही थी, आप सो गए? आप सो गए? आपने कोई जवाब नहीं दिया ना, इसलिए आपको जगाया। अरे आदमी सो गया हो तो जवाब कैसे दे सकता है? दे सकता है। हैं? कैसे? खर्राटे से। हैं? समझाती हूँ। देखिए, अगर कोई इंसान सो रहा है और आप उसको पूछो कि आप सो रहे हैं, अगर वो सच में सो रहा है तो उसकी खर्राटे की आवाज हमें सुनाई देगी। पता चल जाएगा कि वो सो रहा है। मिल गया जवाब। आप भी मेरी दुकान गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स संभाल सकते हो। इस गेम में रोज खेलो, रोज जीतो 5000 तक के इनाम। अभी डाउनलोड करो।